अस्सलाम वालेकुम, बाबू केज बर्ड से उस्मान बाज़ार। आज हम आपके लिए लेके आए हैं 3 पोर्शन में केज, जिसका साइज़ है 2.5 फीट चौड़ाई है, 2.5 फीट ऊंचाई है और 4 फीट गहराई है। फ्रंट पे इसको बड़ा डोर दिया गया है और इसके नीचे जो 3 दाने पानी वाली ऑप्शन है। यूज़ में ये केज है, बड़ी मुनासिब प्राइस में आपको बाबू केज बर्ड से मिल जाएंगे। अच्छी गेज में इसको ट्रे लगी हुई है, फुल गेज 10 नंबर वायर लगी हुई है। जिस भाई को चाहिए वो बाबू केज बर्ड पे उस्मान बाज़ार से रब्ता कर सकता है। इसके अलावा हमारे पास नए केज भी होते हैं, आप अपनी मर्ज़ी का साइज़ भी बनवा सकते हैं। रार, रिंगनेक, ककाडो, मकाओ, लव बर्ड के लिए हर साइज़ में केज मेरे पास अवेलेबल होते हैं। जिस भी भाई को जिस तरह का भी केज चाहिए हो वो मुझसे रब्ता कर सकता है। अस्सलाम वालेकुम।